दोस्तों मेरी ये बाइक है हीरो होंडा हंक जो कि 16 साल पुरानी है और अब इसका इंजन बोल गया है। यहाँ देखिए स्पार्क प्लग से मोबिल उठा रही है, मतलब मोबिल बाहर आ रहा है। और एग्जॉस्ट में ऐसे उंगली डाल के देखेंगे तो इसमें आपको धुआं के साथ साथ स्मोक के साथ साथ मोबिल थोड़ा बहुत मालूम पड़ेगा, मोबिल का वाष्प मालूम पड़ेगा। तो इसका इंजन का काम होना है। अभी इसका एक बार भी सिलेंडर बोर नहीं हुआ है तो इसको बोर करवाएंगे और ख़र्चा लगभग 27 से 3,000 रुपये के लमसम ये सही करवाने में होगा। और इंजन बन जाएगा तो फिर से आप इसे 5-7 साल अगर सही से चला रहे हैं तो आराम से चला सकते हैं। तो यहाँ देखिए हम मिस्त्री जी को बनने के लिए दे दिए हैं गाड़ी। तो यहाँ पर गाड़ी का पूरा टंकी उनकी निकाल दिए हैं वो, और ये हेड खुलेगा ऊपर का, उसके बाद सिलेंडर निकलेगा और यही बोर करने के लिए जाएगा। और उसके बाद नया पिस्टन, नया रिंग और सिलेंडर जो है वही रहेगा। और वाल्व इसमें जो होते हैं एग्जॉस्ट और इनलेट का, वो वाल्व नया लगेगा। तो देख सकते हैं ये टैंक है और टैंक में मैंने देखा अंदर से काफ़ी जंग है। ये देखिए ये सड़ जाएगा तो लीक होने लगेगा, तो इसको भी पेंट वेंट मरवाना पड़ेगा अंदर से, पेंट प्राइमर, तो सही हो जाएगा। और ये चीज़ देख रहे हैं जो तेल का लेवल बताने वाला है।